अपने पास है R15 M बीस्ट और आज भी हम आए हैं गणेश खिंड में। सो आज अपन जो है Akrapovic R15 M में Akrapovic R1 M एग्जॉस्ट लगा है। सो उसका जो प्योर साउंड सुनेंगे उसके लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कान में हेडफोन पहनने पड़ेंगे और ये ग्लव्स भाई की, ये सोनू भाई के मस्त लग रहे हैं बाइक के ऊपर। सो इसी की वजह से मैंने ये वेयर किया है। सो कान में हेडफोन दबा लेना, मैं कुछ बातें नहीं करूँगा, बाकी वीडियो को एंजॉय करते हैं। आइडल पे साउंड सुन लेते हैं और थोड़ा सा साउंड। सो ये रहा कुछ साउंड इसका, आप कान में जल्दी से हेडफोन पहन लेना। बाइक भगाते भगाते बहुत ज़्यादा दूर आ गया और आई होप यार आप लोगों ने साउंड एंजॉय किया होगा। सो भाई लोग, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, बस यहीं पे बताऊँगा, फिर से मैं जो है बातें नहीं करूँगा, बातें बस ये करेगी बाइक। सो मैं ये बाइक क्यों लाया आज मेरे साथ, क्योंकि भाई उसका बस एक ही रीज़न है, यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है और वेट रोड है और इसमें कोई ट्रैक्शन कंट्रोल है, इसकी वजह से मैंने ये लाया V3। इसीलिए नहीं लाया क्योंकि भाई सेफ्टी फर्स्ट, V3 पे उतना कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा था। इस पर देखा आप लोगों ने कि मैं कितना सॉफ्टली बाइक को चला पा रहा हूँ। बाकी एक बार वीडियो स्टार्ट है क्या देखते हैं, उसके बाद फिर से राइड को कंटिन्यू करते हैं। वीडियो स्टार्ट है, कान में हेडफोन पहन लेना।
ने सुना साउंड, अगर हेडफोन पहना होगा तो आप लोग को बहुत मज़ा आएगा इसका जो प्योर साउंड सुनने में। बाकी मैंने बातें कम की और बातें किसने सबसे ज़्यादा की, ये Akrapovic R1 ने। और इसके साथ राइड कैसी लगी आप लोग बता देना ज़रा। और इसमें क्विक शिफ्टर के मैंने जो मज़े लिए और ट्रैक्शन कंट्रोल के, भाई फुल पैसा वसूल बाइक है यार, बहुत मज़ा आया। और यही फ़ायदा होता है एक ट्रैक्शन कंट्रोल का, इसीलिए यामा इसका जो ज़्यादा मतलब चार्जेस करता है। लेकिन भाई देखा आप लोगों ने जिस तरीके से मैंने बाइक को भगाया ना, मज़ा ही आ गया। सो आई होप आप लोग को मज़ा आया होगा। सो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो आप लोग को पता नहीं क्या करना है, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और जो है बेल आइकन ज़रूर से दबाना, ताकि आप लोग के पास मेरी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन जल्दी से आ जाए। सो इस वीडियो के लिए इतने रखते हैं, मिलते हैं किसी ऐसे अच्छे वीडियो अच्छे कंटेंट के साथ। और यहाँ तक देख रहे हो तो मेरे मतलब रिसेंट जो व्लॉग्स है वो भी देख के जाना, ताकि आप लोग को एक सीरीज़ की तरह है। बाकी जाके चेक कर लो, मज़ा आएगा आप लोग को। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।